नमस्कार दोस्तों, आज हम सफर करेंगे इंडिया फास्टेस्ट ट्रेन वंदे भारत में दिल्ली से आगरा तक। तो मैं अपना जर्नी स्टार्ट करता हूँ दिल्ली के हजरत निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन से 2:40 पर। सबसे पहले तो हम अपना ट्रेन देखते हैं कि इसमें क्या क्या फैसिलिटीज है। देन मैं जाता हूँ वॉशरूम पर। ये ज्यादा साफ सुथरा होना चाहिए था मेरे हिसाब से। खैर, ट्रेन स्टेशन से डिप्रेचर होते ही 130 की स्पीड से भागने लगा और इतने में ही अपना स्नैक्स आ गए। स्नैक्स खत्म करते ही भैया ने दिया हमें गर्म पानी, जिससे चाय बना लिया। चाय मुझे इतना टेस्ट नहीं लगा। चाय खत्म करते ही 1 घंटा 40 मिनट पर हम पहुंच गए ताज सिटी आगरा पर। वैसे इसका फुल वीडियो आ चुका है, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन।